So hello guys, let's unbox brand new Creo Hive 98 कीबोर्ड। ब्रांड न्यू कीबोर्ड है, नया प्रोडक्ट पैक करी। तो चलिए इसको फटाक से अनबॉक्स करते हैं। तो ये हमने खोला यहाँ से और ये आया नया पूरा पैक करी कीबोर्ड। तो हमें मिलता है पहले तो यहाँ पे यूज़र मैनुअल, ये क्रियो तरफ से पैम्फलेट और ये क्रियो के 2 स्पीकर लोगों के सही। और ये जो है अपनी मेन चीज़ घंटा बहुत ही शायद हैवी है। और नेक्स्ट सी ओ एक बिल्ड क्वालिटी तगड़ी है, बहुत तगड़ी है बिल्ड क्वालिटी। ओ भाई नाइस, बहुत ही प्रीमियमनेस है। और हमें बॉक्स में आता है ये अपनी केबल A to C केबल है। अदर पाउच में 2 एक्स्ट्रा स्विचेस है जो कि हमारा रेड स्विचेस का कीबोर्ड है। और ये है की कैप एंड स्विच कूलर। तो गाइस जाते हैं अभी अपने मेन कीबोर्ड पे। पन्नी को निकाल देते हैं। तो यहाँ पे है इस क्रियो की ब्रांडिंग, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ये तो। हाँ ये हुई हमारी अनबॉक्सिंग कंप्लीट। तो गाइस अपनी क्रियो हाइव 98 कीबोर्ड में 3 टाइप के स्विचेस रहते हैं, ब्लू, रेड और ब्राउन। अपना जो है वो रेड स्विचेस वाला है जो कि ज़्यादा गेमिंग एक्यूरेसी देता है और ब्लू वाले से कम नॉइज़ प्रोड्यूस करता है। अपन जब टाइप करते हैं तभी। सो गाइस ये अपनी नए कोरे कर रही कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग, रिव्यू, फीडबैक की वीडियो फुल इन डिटेल सोन मोरे ब्लॉग चैनल पे अपने है अनबॉक्सिंग वीडियो, वहाँ पे मैंने की है। तो आपको अगर फुल डिटेल वीडियो देखनी है तो वहाँ पे आप चेकआउट ज़रूर करना। अगर आपको ये रील वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अगर नए हो तो फॉलो करना। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।